हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। यार सीन ये कि जो ना सब सुबह की 4:30 बज रहे हैं तकरीबन, और हमारी गाड़ी आ चुकी है। गाड़ी वो खड़ी भी, और हम लोग जो है ना सामान बस रख रहे हैं और निकलने की करते हैं। सो दिस इज़ द रैप फ्रॉम हुंजा। भाई हुंजा लॉन्च रूम को लास्ट गुड बाय। ठीक है, हुंजा लॉन्च रूम वॉज गुड फॉर अस। तो आप सुनिए कि देना हम यहाँ से निकलने लगे। ये भाई लास्ट व्यू है, और रूम से सारा सामान हम लोगों ने उठा लिया है। साइनिंग ऑफ फ्रॉम हुंजा लॉन्च रूम। इसको क्या हुआ है? हाँ, फोकस हो गया। यार ये मिरर था यहाँ पे, लेकिन साफ ही नहीं था, बंदा यहाँ पे सेल्फी नहीं ले सका। ड्राइवर हमारे वेट कर रहे हैं भाई। भाई साहब बहुत बहुत शुक्रिया यार। ओए सही है। Welcome back to the Rakaposhi viewpoint. So, the old hotel, we stayed there. और यार यहाँ की भी वाइब्स अलग है यार। और हेलो ऑल फ्रेंड, राकापोशी कैसे हो यार? राकापोशी पिछली बार हम लोग आए थे तो यहाँ सुबह मॉर्निंग वॉक करते थे। इस बार यार मॉर्निंग गाड़ी बुक करी है और यहाँ से जा रहे हैं, तो पुरानी यादें ताज़ा।
यार हम आए थे बाबूसर टॉप, तो सोचा गाइड ही बना ले। भाईजान बाबूसर टॉप के ना सीन चेक करने वाले हैं, देख रहे हैं आप पीछे। भाई यार मजा आ गया यहाँ तो। आप पीछे व्यू तो चेक कर रहे हैं, बाबूसर टॉप पे रुके हुए हैं ये हम लोग, और यहाँ से भाई साहब व्यू चेक करें बस आप। भाई ड्रोन उड़ाने की जो है ना इजाज़त मिल गई है, और मेरी खुशी जो है ना दोबाला हो गई है, क्योंकि यहाँ के सीन्स बहुत टाइट आ रहे हैं, तो हो सकता है कि जो है ना एक दो अच्छे शॉट्स मुझे मिल जाए। यहाँ A few moments later. यार ड्रोन उड़ाने की इजाज़त तो मिल गई थी, लेकिन जब मैंने ड्रोन को टेक ऑफ किया ना, तो थोड़ा सा ऊपर जाते ही ना, फुटेज वैसे मैं डाल दूँगा, लेकिन थोड़ा सा ऊपर जाते ही ना उसके हवा का प्रेशर इतना था कि वो बहुत ज़्यादा जो है ना मेरे कंट्रोल में ही नहीं आ रहा था। तो मैंने कहा भाई रेस्ट नहीं लेना है, ड्रोन ज़्यादा कीमती है, फुटेज जो है ना कहीं और जाके रिकॉर्ड कर लेंगे। तो फिर जो है ना ड्रोन भाई नीचे उतार दिया। तो अब जा रहे हैं यहाँ से लुलुसर लेक। यार ये आज का दूसरा स्टॉप है, हम लोग आए हैं लुलुसर लेक, और लुलुसर लेक पे भी ठंडी हवा है, ठंड है, और पता नहीं आई गेस यहाँ पे भी जो है ना ड्रोन नहीं उड़ पाएगा, लेकिन कोशिश करता हूँ शायद एक आध शॉट ले लूँ। और यहाँ कुछ कोई नज़र भी नहीं आ रहा किसी से परमिशन लेट्स सी अभी यहाँ पे क्या सीन होता है, जब तक आप यहाँ के व्यूज़ एंजॉय करें यार। भाई लुलुसर के व्यू तो देखें आप, ये लेक है ठीक है, वहाँ से स्टार्ट हो रही है ठीक है ना, ये चल रही है आगे तक है वो, और पूरे बादलों से ढके हुए पहाड़, ग्रीन पहाड़, बहुत टाइट यार, बहुत टाइट व्यूज़ है।